Hi everybody, welcome to Success Series. This is Srishti. I hope all of you all are in the best of your health and doing very well from homes. And today we are going to do your class 8 Civics NCERT, whereby we are going to cover chapter 9, which talks about public facilities. What are these public facilities? Why are they required? What is the other alternative that we have in case we do not have public facilities? These are some of the things that we are going to look at in this chapter. It is one of the most important functions of the government. So please stay tuned and I hope you enjoy and understand everything that is there in this chapter. If you like the videos, guys, do not forget to hit on the like button because that keeps all of us super motivated and going. Before we begin with the lesson explanation for the day, I would request all of you all to follow our page on Facebook, Instagram, Twitter. We have Success Series page on each of these platforms whereby you are provided with all the updates that are academic in nature as well as other trivia related to your various subjects. For all those who are watching this right now on YouTube, please go and hit on the subscribe button. Do subscribe and be a part of our family. Also hit on the bell icon so that you receive updates very, very quickly. When you hit on the bell icon, you get notifications as and when any video pops up on the platform. So I hope you guys have done the needful. If not, please do it right away. And on that note, we will be beginning with the class. So everyone, what are going to be the learning outcomes from this chapter? Coming back to public facilities, you need to understand basically what are these facilities? What is the role of government? Why is it the government that provides these facilities? Agar hum log ise private sector ko outsource kar dete hain, in that case, what are the problems we may face? All of that is going to be discussed in this unit. It also talks of implementing laws that apply to market, factory, and the working conditions of people. This chapter uses water as the primary example to discuss public facilities. Ab jab hum log public facilities ki baat karenge, we can't take each and every example. But having used water as an example, you can emulate. Yahi wali scenario ko aap emulate kar sakte ho with any other public facility. What are public facilities? Provision of transportation by the government, for example, metro facilities. This is also a public facility. Any kind of public hospitals that may be brought about. This is a public facility. So, jaisa ki aapko name se pata chal raha hai, anything that is available to the general public at large. Na ki ye private cheez ho. Koi bhi facility jo sabko use kar sake and it has a social need in mind while being delivered. That is basically what is a public facility. So all of that we are going to understand. Isse kya kya problems hoti hai, kahan kahan pe shortcomings aati hai, us case mein hum log kya kar sakte hai, all of that will be covered in this chapter. So for that it is very important for us to understand the idea of public facilities and why the government needs to play a crucial role in their provision. Matlab inko provide karne ke liye गवर्नमेंट को क्यों स्टेप अप करना पड़ता है आगे एंड देयरफॉर ओवरऑल रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट की क्यों होती है इन फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड करने के लिए या फिर इनकी सप्लाई मेंटेन करने के लिए फॉर दी जनरल पीपल. सो लेट्स हैव अ लुक एट इट. की इश्यूज़ क्या हैं पहली बात पब्लिक फैसिलिटीज़ की. एक तो आइडिया ऑफ इक्विटी. वॉट इज़ दिस आइडिया ऑफ इक्विटी? What is the issue of equal availability? What is affordability and quality? Equal availability. अब मान लीजिए कुछ ऐसी facilities हैं जो कि बहुत expensive हो, तो क्या वो एक public facility कहलाएगी? अगर कोई एक facility है जो सिर्फ profit making motive के साथ start की गई हो, will it benefit the general public? Definitely no. So इन तरह की चीज़ों को, इन तरह की problems को कौन handle करता है? Government handle करती है. As you know, 1991 mein, when we opted for LPG, this was because the economy was in a total dire state. Iske pehle aise hi ek cheez hua tha 1947 when we had partition. Post that we opted for a socialistic economy. What do you mean by socialist? Jahan pe government bahut sari responsibilities share kare. Kyun kiya tha humne? Kyunki hamari bahut zyada population poor thi. Unemployed thi, not everybody could afford whatever is there. So somebody had to step up and do things for the general public. So idea of equity maintain hoti hai aapki public facility mein. Equal availability maintain karne ki koshish karte hain.
कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पे प्राइवेट सेक्टर वेंचर नहीं करेंगे, वहाँ पे गवर्नमेंट स्टेप अप कर जाते हैं रूरल एरियाज़ में, ताकि उनको भी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो। एक होती है आपकी अफोर्डेबिलिटी, चीप कॉस्ट में देने की कोशिश करते हैं सो दैट द जनरल पब्लिक कैन टेक एडवांटेज ऑफ इट, एंड क्वालिटी हैज़ टू ऑल्सो बी मेंटेन, नॉट जस्ट प्रॉफिट मेकिंग। आइडिया ऑफ अकाउंटेबिलिटी ऑफ द मैन्युफैक्चरर एज वेल एज द गवर्नमेंट टू द वर्कर्स एंड द सिटीजन्स एट लार्ज इज वन ऑफ द की आइडियाज अंडरलाइंग दिस चैप्टर। कि क्या आइडिया है इस चैप्टर का बेसिकली, कि ये पब्लिक फैसिलिटीज हम लोग कैसे प्रोवाइड करते हैं, किस टाइप की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है गवर्नमेंट की, इज इट अकाउंटेबल टू द पीपल, टू इट्स सिटीजन्स इफ इट फेल्स टू डिलीवर ऑन द पब्लिक फैसिलिटीज। फॉर एग्जाम्पल, देर इज अ स्लम एरिया, वहाँ पर कुछ वाटर की प्रोविजन करनी है, हु विल बी प्रोवाइडिंग दैट? देर इज़ नो प्राइवेट पर्सन हु इज गोइंग टू कम एंड इन्वेस्ट एनी थिंग इन दैट एरिया। एनी काइंड ऑफ अम्यूजमेंट पार्क हैज़ टू बी बिल्ट, एनी काइंड ऑफ रीवैम्पिंग नीड्स टू बी डन फॉर अ हॉस्पिटल, एनी काइंड ऑफ स्कूल्स नीड टू बी बिल्ट फॉर द पुअर पीपल। सो ऑल दिस आर एग्जाम्पल्स ऑफ पब्लिक फैसिलिटीज़ जहाँ पे हम लोग जनरल पब्लिक के लिए किसी चीज़ को प्रोवाइड करते हैं। दिस चैप्टर में वी विल लुक एट इट थ्रू द यूज़ ऑफ एग्जाम्पल। यहाँ पे आपकी एक सिटी डिस्कस की गई है विच इज़ चेन्नई। एज यू ऑल नो, चेन्नई इज़ अ सिटी इन तमिलनाडु एंड इट फेसेस अ ह्यूज शॉर्टेज ऑफ वाटर। सो हम लोग यहाँ पे फोर टाइप्स के सिचुएशंस देखेंगे। हर सिचुएशन अलग चेन्नई की बात आपके सामने करेगा, दैट इवन इन चेन्नई नॉट द होल सिटी सफर्स इक्वली। ओके, ऑल्दो वाटर इज़ बेसिकली व्हाट, इट इज़ एन अमेनिटी, इट इज़ अ पब्लिक फैसिलिटी, बट यहाँ पे भी पूरी सिटी इसको फेस नहीं करती है। बहुत सारे सिचुएशंस होते हैं, कुछ सिचुएशन में ये ज़्यादा देखने को मिलती है और कुछ में नहीं। सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स लाइक मिस्टर राम गोपाल लिव इन अन्ना नगर चेन्नई। ये एरिया क्या है, बहुत ही लश एंड ग्रीन है। सो फर्स्ट सिचुएशन में हम लोग क्या देख रहे हैं, एक गवर्नमेंट सर्वेंट है, दैट मीन्स अ पावरफुल पर्सन। कैन वी से दैट बिकॉज ही हैज़ अथॉरिटी। सेकेंड, ही इज़ लिविंग इन अ गुड लोकेलिटी, पॉश लोकेलिटी। यहाँ पे लॉन्स मेंटेन्ड है, बहुत ज़्यादा स्प्रेइंग ऑफ वाटर की जा रही है, बंगलोज यहाँ पे टैप वाटर यूज़ करते हैं फॉर मेजर पार्ट ऑफ द डे। दिस इज़ द फर्स्ट सिचुएशन जहाँ पे आपको पानी की कोई प्रॉब्लम ऐसे देखने को नज़र नहीं आ रही है। सेकेंड, जब क्या है, ऑन डेज व्हेन द वाटर सप्लाई इज़ इनएडिक्वेट। तो यहाँ पे भी हम लोग फर्स्ट सिचुएशन की ही बात कर रहे हैं। इस सिचुएशन में क्या हो रहा है, पहले हमने देख लिया कि लोकेलिटी कैसी है, थोड़ी सी पॉश है, पावरफुल लोग रह रहे हैं, राइट? दिस इज़ वॉट वी हैव सीन। अब जिस दिन यहाँ पे इनएडिक्वेट मतलब इनसफिशियंट पानी डिलीवर हो रहा है, सो व्हाट इज़ हैपनिंग इन दिस केस, मिस्टर राम गोपाल जो कि गवर्नमेंट सर्वेंट है, ये एक सीनियर ऑफिशियल को कॉन्टैक्ट कर लेते हैं म्यूनिसिपल वाटर बोर्ड में। दिस इज़ अगेन अ गवर्नमेंट अथॉरिटी। सो प्लीज़ नोटिस द केस दैट इज़ हैपनिंग। प्लीज़ नोटिस कि पब्लिक फैसिलिटीज़ में क्या इक्वल अवेलेबिलिटी मेंटेन हो रही है या नहीं हो रही है। एंड वाटर टैंकर अरेंज कर दिया जाता है इनके हाउस के लिए, जस्ट बिकॉज ही इज़ अ पर्सन हु होल्ड्स गुड ऑफिस एंड ही इज़ लोकेटेड इन अ गुड स्टेट, और इनको कॉन्टैक्ट है विथ समबडी हु इज़ सप्लाइंग वाटर विच इज़ अ पब्लिक गुड। इनके लिए वाटर टैंकर अरेंज कर दिया जाता है। तो फर्स्ट सिचुएशन में वाटर की प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिल रही है, और जब वो आ रही है तो वो तुरंत ही तुरंत सॉल्व कर दी जा रही है। लेट्स लुक एट द सेकेंड सिचुएशन। लाइक मोस्ट एरियाज, सुब्रमण्यन्स अपार्टमेंट्स इन माइलापुर सफर्स फ्रॉम वाटर शॉर्टेज। यहाँ पे सेकेंड सिचुएशन में माइलापुर की बात की जा रही है, जहाँ पे कहा जा रहा है कि इस एरिया में यूजुअली आपको वाटर स्कार्सिटी देखने को मिलती है। वंस इन टू डेज पानी मिल रहा है। एक प्राइवेट बोरवेल डिग की गई है जिससे कि रेसिडेंट्स के वाटर नीड्स को मीट किया जा सके। दैट मीन्स यहाँ पे आपको थोड़ी वाटर स्कार्सिटी देखने को मिल रही है, और आपको एंट्री किसकी दिख रही है, प्राइवेट प्लेयर की। मतलब जो एक पब्लिक गुड है, अब उसको एक प्राइवेट प्लेयर हैंडल कर रहा है। ओके, दिस इज द सेकेंड सिचुएशन। बोरवेल वाटर इज़ हाउएवर ब्रैकिश, मतलब सॉल्टी, उतना फ्रेश नहीं है, इसीलिए लोग इसे टॉयलेट्स में और वॉशिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं। और जो बाकी की यूसेज है वो कहाँ से आ रही है, उसे परचेज किया जा रहा है, बड़े बड़े टैंकर्स आ रहे हैं वाटर सप्लाई करने के लिए। सुब्रमण्यन ने कितना स्पेंड किया है हर महीने, ऑलमोस्ट 500 टू 600 टू परचेज वाटर। नाउ द क्वेश्चन हियर कम्स इज, व्हाई टू परचेज अ पब्लिक गुड जो आपको फ्री में अवेलेबल होना चाहिए, जस्ट बिकॉज इट इज़ नॉट बीइंग प्रोवाइडेड एक्यूरेटली।
सबको इक्वली नहीं प्रोवाइड कर दी जा पा रही है या फिर प्रोविजन नहीं है, दैट इज़ वाई यू आर हैविंग टू परचेज इट. रेसिडेंट्स ने वाटर प्योरिफिकेशन सिस्टम्स भी इंस्टॉल किए हैं ताकि वो लोग को ब्रैकिश वाटर का इस्तेमाल नहीं करना सके. सो दिस इज़ द सेकेंड सिचुएशन वेयर बाय सम वाटर इज बींग मेट वाटर नीड्स आर बींग मेट बाई आउटसोर्सिंग और बाई शेलिंग आउट सर्टन अमाउंट ऑफ मनी फ्रॉम योर पॉकेट्स. थर्ड सिचुएशन, एक सिवा नाम का लड़का है, वो रेंट में रह रहा है फर्स्ट फ्लोर मडीपक्कम में, एंड वंस इन 4 डेज, मतलब अब यहाँ पे अक्यूट वाटर शॉर्टेज आ जा रही है, थोड़ी सी ज़्यादा वाटर शॉर्टेज देन द प्रीवियस सिचुएशन ऑल्सो. ओके, इस वजह से शिवा अपनी फैमिली को भी यहाँ चेन्नई शिफ्ट नहीं करवा पा रहा है. फॉर ड्रिंकिंग शिवा बॉटल्ड पानी का यूज़ करता है बिकॉज ही कांट अफोर्ड सो मच, सो ही कांट यूज़ इट फॉर हिज बेसिक अदर नीड्स. वहाँ पे वो 4 डेज वाले ही चीज़ों में मैनेज कर रहा है, बट बॉटल्ड वाटर ही इज़ यूजिंग इट फॉर ड्रिंकिंग बिकॉज सेफ वाटर इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर हेल्थ. सो दिस इज़ द थर्ड सिचुएशन वेर वी आर सीइंग फॉर अ पुअर पर्सन. एंड फोर्थ सिचुएशन, ये एक स्लम एरिया की बात की जा रही है. वो रेंट देती है 650 रुपीज़ हट के लिए. वहाँ पे नीदर देर इज़ अ बाथरूम नॉर देर इज़ अ टैप कनेक्शन. शी इज़ अ डोमेस्टिक हेल्प पद्मा हु इज़ लिविंग इन वन ऑफ द आउटस्कर्ट्स एंड दी लो लाइंग एरियाज ऑफ द सिटी विच इज़ अ स्लम. यहाँ पे हमें क्या देख रहा है, एक कॉमन टैप लगा दी गई है और 30 हर्ट्स पीपल लिविंग फ्रॉम 30 हर्ट्स दे कम टू दैट कॉर्नर एंड वहाँ पे सिर्फ 20 मिनट के लिए दिन भर में 2 बार बस पानी आता है. उस समय लोग अपने अपने बकेट्स को फिल कर लेते एंड दे गो ऑफ. सो वॉट हैव यू अंडरस्टूड इन दिस 4 सिचुएशंस, दैट द पब्लिक गुड विच इज़ वाटर, इसकी अवेलेबिलिटी क्या इक्वल है? इनइक्वल, वेरी वेरी इनइक्वल. पुअर पीपल आर डिनाइड द बेसिक राइट्स, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए. बिकॉज वाई? बिकॉज दिस इज़ अ पब्लिक गुड और यहाँ पे अफोर्डेबिलिटी की बात आनी ही नहीं चाहिए. इट शुड बी इक्वली मेड अवेलेबल टू एवरी वन. सो हालांकि गवर्नमेंट डज अ लॉट टू यू नो रेक्टिफाई दिस काइंड ऑफ सिचुएशंस, बट स्टिल दिस काइंड ऑफ सिचुएशंस एग्जिस्ट एंड दैट इज़ वाई इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड पब्लिक फैसिलिटीज इन अ होलसम मैनर. यही जो पानी है ये लोग वॉशिंग के लिए भी यूज़ करते हैं, ड्रिंकिंग के लिए भी यूज़ करते हैं, बिकॉज ऑब्वियसली पीपल लिविंग इन स्लम्स दे कैन नॉट परचेज एनी काइंड ऑफ वाटर. इन समर द फ्लो बिकम्स अ ट्रिकल सो दैट वन फैमिली गेट्स वाटर ओनली एट द कॉस्ट ऑफ अनादर. समर में और कम हो जाता है पानी, सो इफ़ यू हैव टू फाइंड वाटर समबडी एल्स विल नॉट फाइंड इट. जितना जल्दी आप चले जाओगे आपको मिल जाएगा एंड अदर पीपल दे डोंट गेट इट. सो दिस इज़ हाउ द सिचुएशन डिफर्स. अब यहाँ पर मैं आपसे क्या क्वेश्चन पूछती हूँ एंड बुक आपसे क्या क्वेश्चन पूछते हैं. यू हैव सीन द 4 सिचुएशंस दैट हैव बीन शोन अबव. बेस्ड ऑन दीज, वॉट इम्प्रेशन डू यू गेट ऑफ द वाटर सिचुएशन इन चेन्नई? Please take a minute and think. Please think whether you are able to put something down for this illustration that we have just noticed. All right. So if you are to answer this question, you can obviously say that the 4 situations bring about a stark contrast between the life of the person living in the first area and the person from the slum area. Being a public good, water is being purchased by some of the people. Some people are using their power to have the availability and they are finding it throughout the day and all 7 days a week. While we move towards the slum, we don't even find it daily, okay? If we are finding it once a week or like twice a day in 3 days. This is the situation that you see in the first case. What in your view is similar and what is different in Subramanian's and Padma's experience? So Padma is basically who? Padma is the domestic help and Subramanian is who? The first example or the second example? So from that you have to compare the example of third and how they are different. Come to Chennai. Those areas that are close to the storage points get more water, whereas colonies further away receive less water. Municipal supplies is sirf half the needs of the people of the city on an average mili jati hai. So yahan pe aapko baat ki ja rahi hai ki government ki. कि गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है पानी. इट इज़ नॉट दैट इट इज़ नॉट प्रोवाइडिंग, द पब्लिक फैसिलिटी इज़ बीइंग प्रोवाइडेड बट इट इज़ नॉट सफिशिएंट. इज़ इट सफिशिएंट? नो इट इज़ नॉट. नॉट ऑल पीपल आर गेटिंग एक्सेस टू इट. सम पीपल हैव टू अरेंज फॉर सम अदर ऑल्टरनेटिव्स. प्राइवेट सेक्टर को भी वेंचर करना पड़ गया है बिकॉज द गवर्नमेंट इज़ नॉट एबल टू फुलफिल द डिमांड्स ऑफ एवरी वन दैट आर देयर इन चेन्नई विथ रिगार्ड टू वाटर.
54% of India faces high to extremely high water stress. This is the survey that has been put forward by World Resources Institute. So given this situation, you can definitely understand that it is not easy for the government as well to arrange for proper facility. But still, having done so, it is our duty as well to conserve water. Now coming to water as part of fundamental right to live. अब जब ये public facility deny हो जाती है किसी individual को, तो फिर क्या problem होती है? तो आपकी right to life जो एक fundamental right है given by article 21, वो actually violate हो जाती है. Because without water you cannot have a good life, right? So your right to life is not being of utmost importance or utmost good health if water is not provided to you. Safe drinking water से क्या होता है, बहुत सारी water related diseases prevent हो जाती है. For example, dysentery. India has one of the largest number of cases of diseases such as diarrhea, dysentery, cholera, etc. So it is very, very important that safe and healthy water should be made available to the general public. यहाँ पे हमें क्या क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिली. एक तो हमें ये देखने को मिला कि बीइंग अ पब्लिक गुड, इवन देन द पुअर पीपल आर नॉट हैविंग एक्सेस टू इट. इसलिए गवर्नमेंट को वैम्प अप करना होगा या फिर रीवैम्प करनी होगी अपनी प्रायोरिटीज़ को, एंड इट विल हैव टू कीप द पब्लिक इन माइंड, जनरल पब्लिक इन माइंड. जैसे कि फर्स्ट एग्जाम्पल में लॉट ऑफ वाटर वॉज बींग सप्लाइड टू अ पर्सन हु वॉज इन पावर, बट कल को फिर अगर सोचा जाए तो वो लोग फिर भी प्राइवेटली खरीद लेंगे, बट वॉट अबाउट द जनरल पब्लिक. सो दिस इज वेयर द गवर्नमेंट नीड्स टू स्टेप इन, बिकॉज इफ दिस काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स कैरी ऑन देन दिस आर द पीपल हु आर गोइंग टू सफर द मोस्ट. सो इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू हैव द सप्लाई ऑफ वाटर. Constitutional provisions क्या कहते हैं? Constitution of India recognizes right to water as being a part of right to life under Article 21, जैसा मैंने आपको बताया. There should be universal access to water. In 2015 क्या देखा गया था? Only 35% of the population, it's 35% of the population which did not have access to water-based sanitation. That means it is almost 7.8 times the population of America. So water shortage bahut zyada hai. There is acute water shortage in the world, and that facility agar puri tarike se private hands mein kar di jaye, then it will no more be available as a public good. क्योंकि प्राइवेट सेक्टर अगर डिस्ट्रीब्यूट करने लग जाएंगे तो डेफिनेटली दे विल चार्ज अ लॉट मोर, एंड पब्लिक, जनरल पब्लिक एंड पुअर पीपल विल नॉट बी एबल टू अफोर्ड इट. देयर बिकम्स द इम्पॉर्टेंस ऑफ द फैसिलिटी बीइंग प्रोवाइडेड बाय गवर्नमेंट सेक्टर, क्योंकि एक तो वो लोग उनके सोशल नीड्स को माइंड में रखेंगे और दूसरा उसी रेट में प्रोवाइड करेंगे कि ये लोग भी उसको प्रोक्योर कर सके. United Nations right to water entitles everyone to sufficient, safe, acceptable, physically accessible and affordable water for personal and domestic use. This is something that we are seeing since we are talking about water. UN Water Day is celebrated, which is known as World Water Day. It is on the 22nd of March. It is an important fact which you should know. Coming to other public facilities, jaise ki we spoke about water, isi tarike ke bahut sare essential goods hai, essential services हैं, essential facilities हैं जो सबको मिलनी चाहिए. For example, right to health, universal health care, right to education is also a fundamental right in India, वो भी provide की जानी चाहिए. Right to transportation, from moving from one place to another at an affordable cost, like by bringing metro lines. So these are all the examples of public facilities जहाँ पे government को step in करना चाहिए, because it is a social good. यहाँ पे हम लोग सिर्फ एक प्राइवेट मोटिव से नहीं कर सकते हैं, एक सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन के लिए उस फैसिलिटी को नहीं प्रोवाइड करते हैं, हालांकि वी प्रोवाइडेड फॉर द जनरल पब्लिक. दैट इज़ व्हाई इट्स नोन एज अ पब्लिक फैसिलिटी. द इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इज दैट वंस इट इज़ प्रोवाइडेड, इट्स बेनिफिट्स कैन बी शेयर्ड बाय मेनी पीपल. कैन यू स्टॉप समबडी फ्रॉम एंटरिंग द मेट्रो जस्ट बिकॉज द पर्सन इज पुअर? No, right? Can you stop somebody from getting treated at a government hospital? No, you cannot. So the benefit is not for a limited segment of population. Public facility ensures that the benefit is shared amongst a huge group and not just one segment. What are some of the examples? Water, healthcare, sanitation, electricity, public transport, schools and colleges, etc. आपने देखा था, for sanitation, government has done a lot. Swachh Bharat Abhiyan जो हुआ था,
lot of toilets had been built in the slum area. So these are all part of providing public facilities because this is required by everybody. You can have a look at some of the data that is related to sanitation. Every 20 seconds a child is dying because of poor sanitation. So it is very, very important to make this as a public priority, and इसीलिए government इन चीज़ों को provide करती है ताकि वो सबके consciousness को साथ लेकर के चल सके, या फिर सबके what do I say, it can keep the needs of everybody in mind. If you ask the private sector to venture into these areas, it will only see and attend to those people जहाँ से it will be able to recover the cost that it is putting in for something. But government is taking taxes, government has a lot of other sources, so government is there for the people. And hence that is why it should be provided by the government, because then it will be available to everyone. So, इसी तरीके से हमने देख लिया थ्रू आउट द चैप्टर कि गवर्नमेंट का एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है पब्लिक फैसिलिटीज अवेलेबल करवाना सब किसी को. इट रिलेट्स टू पीपल्स बेसिक नीड्स. रिस्पॉन्सिबिलिटी देयर फॉर मस्ट बी दैट ऑफ द गवर्नमेंट, बिकॉज जब प्राइवेट सेक्टर वेंचर करती है तो क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं वो हमने डिस्कस किया है. अब इस फैसिलिटीज़ के लिए इनको फंडिंग कहाँ से आती है? एक तो गवर्नमेंट बजट होता है, राइट? इसको हम लोग पार्लियामेंट में प्रेजेंट करते हैं. कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया यू हैव, वेयर सम ऑफ दी इनकम इज केप्ट इन. मेन सोर्स इज थ्रू टैक्सेस. तो इस तरीके से गवर्नमेंट के पास जो लोगों से टैक्सेस आते हैं और जो इनकी फंडिंग होती है, बजटरी एलोकेशंस होते हैं, उस हिसाब से ये लोग अपने एक्सपेंसेस को मीट करते हैं. दैट इज़ वॉट वी नो एज गवर्नमेंट स्पेंडिंग, राइट? तभी हम लोग सरप्लस डेफिसिट की बात करते हैं. एंड दिस इज़ वाई द गवर्नमेंट प्रोवाइड्स दिस काइंड ऑफ फैसिलिटीज टू द पीपल. इट मीन्स ऑल दिस एक्सपेंसेस पार्टली फ्रॉम द वेरियस टैक्सेस दैट इट कलेक्ट्स एंड पार्टली बाई चार्जिंग अ प्राइस फॉर द कमोडिटी. तो थोड़ा बहुत ये लोग वो टैक्सेस से उसे फाइनेंस कर देते हैं एंड फिर बहुत ही मिनिमल अमाउंट चार्ज करते हैं. अब आप बोलोगे ना कि भाई अगर प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा चार्ज करिए तो गवर्नमेंट कहाँ से लाएंगे? सो गवर्नमेंट इज़ लिवाइंग टैक्सेस, वहाँ से इट प्रोवाइड्स, एंड बाकी वो बहुत ही मिनिमल चार्जेस में इस फैसिलिटी को प्रोवाइड करते हैं. ताकि जैसे कि आप देखोगे मेट्रो के लिए, इट्स नॉट फ्री ऑफ कॉस्ट, इट्स वेरी नॉमिनल नॉमिनल चार्जेस, ताकि अब जो इन्वेस्टमेंट लगी है थोड़ा तो वो लोग ओवर अ स्पैन पीरियड रिकवर कर सके. अदरवाइज हाउ विल दे ऑल्सो ब्रिंग अबाउट दिस फैसिलिटीज? राइट टू एजुकेशन, इंडिया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में राइट टू एजुकेशन गारंटी की गई है. ये ओरिजिनली अवेलेबल नहीं थी, इट केम एज अ रिजल्ट ऑफ एन अमेंडमेंट इन योर कॉन्स्टिट्यूशन. बिटवीन द एज ऑफ 6 to 14 ईयर्स इट इज़ कंपल्सरी टू प्रोवाइड एजुकेशन टू ईच एंड एवरी चाइल्ड. इक्विटी इन द स्कूलिंग फैसिलिटीज अवेलेबल टू ऑल चिल्ड्रन इज एन इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ दिस राइट. जनरली यहाँ पे किसके लिए पब्लिक फैसिलिटी प्रोवाइड करनी होती है गवर्नमेंट को? पुअर सेक्शन, रूरल एरियाज, क्योंकि यहाँ पे स्कूलिंग नहीं रहती. ओके, एंड दिस पीपल आर नॉट एबल टू अटेंड स्कूल्स एट्सेट्रा ऑन अकाउंट ऑफ हैविंग लो इकोनॉमिक बैकग्राउंड. सो दैट इज़ वाई गवर्नमेंट ऑल्सो स्टेप्स इन हियर एंड मेक्स दिस अ पब्लिक फैसिलिटी. वॉट आर द ड्रॉबैक्स ऑफ वाटर सप्लाई? जैसा मैंने आपको बताया, एक तो प्राइजिंग हो जाती है. प्राइस बहुत ज़्यादा हाई रख दोगे, पीपल अफोर्ड नहीं कर पाएंगे. पब्लिक गुड जो है, दैट विल नो मोर बी अ पब्लिक गुड. पीपल हु कैन नॉट अफोर्ड टू पे, दे विल बी डिप्राइव्ड ऑफ अ डिसेंट लाइफ, एंड दैट विल बी अगेंस्ट देयर फंडामेंटल राइट, विच इज इंश्योर्ड बाई, इट इज़ इंश्योर्ड बाई आर्टिकल 21, राइट? राइट टू लाइफ. इन मोस्ट ऑफ द पब्लिक फैसिलिटीज ज़्यादातर कोई प्रॉफिट मोटिव नहीं होती है, इट इज़ जस्ट अ सोशल वेंचर. प्राइवेट कंपनी शायद इस चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं हो, बिकॉज प्राइवेट कंपनी लुक्स एट कमर्शियल आस्पेक्ट. हाँ, जब अगर कोई सोशल बेनिफिट भी हो रहा हो अलॉन्ग विद कमर्शियल बेनिफिट, देन अ प्राइवेट फैसिलिटी माइट इंटरवीन, बट अदरवाइज इट इज़ ओनली द गवर्नमेंट दैट कैन हेल्प यू आउट विदाउट लुकिंग फॉर प्रॉफिट, बिकॉज गवर्नमेंट उनको कहीं और से रिकवर करते हैं एंड गवर्नमेंट इज़ देयर फॉर द पीपल. सो दैट इज़ वाई वी कांट आउटसोर्स दिस टू द प्राइवेट पार्टी. What do you think the government must assume the, why do you think, must assume the overall responsibility for public facilities even if it gets private companies to do part of the job? अब मान लीजिए पूरी तरीके से government उसे handle नहीं कर पा रहे हैं, तो they can bring about some models जहाँ पे ये लोग collaborate कर लोंगे. okay? Suppose private company ने investment कर दी, government ने थोड़ा सा finance कर दिया,
और बोला कि आप इंश्योर करो कि सप्लाई मिलनी चाहिए वाटर की सब कोई को, एंड आई विल प्रोवाइड यू बेनिफिट्स फॉर दैट, ओके, और आई विल नॉट चार्ज यू फॉर दैट, और आई विल सेट अप द प्लांट फॉर यू, समथिंग लाइक दैट, समथिंग ऑन दोज लाइन्स. देन इन दैट केस प्राइवेट सेक्टर माइट बी इंटरेस्टेड. सो काम वो लोग प्राइवेट सेक्टर से करवा सकते हैं बिकॉज इट इज़ मोर एफिशियंट, राइट, क्योंकि ये लोग एक प्रोफेशनल लेवल में काम करते हैं, दे वर्क टुवर्ड्स मेंटेनिंग अ ब्रांड नेम, राइट. सो दैट फैसिलिटी कैन बी प्रोवाइडेड बट द गवर्नमेंट शुड बी द ओवरऑल लीडर ऑफ इट, सो दैट वो प्राइवेट मोटिव करते करते बिल्कुल ही ऐसा नहीं हो कि पब्लिक को वो फैसिलिटी अवेलेबल ही ना की जाए और वो पूरी तरीके से कमर्शलाइज कर दी जाए. Water supply available to all, definitely not available to all, as we saw in the previous example. ये तो एक सिटी की एग्जाम्पल की बात की है, ऐसे कई सारे सिटीज़ हैं. We see that there is great shortage. Provision of water is a public facility of great importance. Burden of shortfalls falls mostly on the poor, जो कि हमने example में देखा. That is why government has to do a lot more than what it is doing. मिडिल क्लास कोप्स थ्रू अ वैरायटी ऑफ प्राइवेट मीन्स, जैसे कि उन्होंने डिस्टिलर्स लगा लिए, उन्होंने वाटर प्योरीफायर्स लगा लिए, बोरवेल्स बना लिए. सो जो मिडिल क्लास है वो लोग अफोर्ड कर लेते हैं, एंड दैट्स हाउ दे डू इट. इन सर्च ऑफ ऑल्टरनेटिव्स, अब ये जो चेन्नई की सिचुएशन है ये ऐसा नहीं है कि इट इज़ ओनली लिमिटेड टू चेन्नई या फिर कुछ यूनिक है, इट इज़ देयर एवरीवेयर. दिस इज़ अ वेरी कॉमन क्राइसिस. प्राइवेट कंपनीज वेंचर कर गई हैं और पानी को बेच रही हैं. वी हैड ऑल्सो रेड अबाउट अमरेली सिटी इन सौराष्ट्र रीजन ऑफ गुजरात, जहाँ पे एक वाटर मार्केट लगता है. सो दिस काइंड ऑफ थिंग्स नीड टू बी टेकन केयर ऑफ, अदरवाइज बहुत ज़्यादा ये जो इनइक्वालिटी है बढ़ते जाएगी. जो लोग अफोर्ड कर पाते हैं स्मार्ट वाटर, डियर पार्क, जस्ट सी सो मेनी ब्रांड्स, बिस्लरी, वी हैव ऑल ग्रोन अप ड्रिंकिंग दैट, ओनली दे विल बी एबल टू अफोर्ड इट, एंड द रेस्ट ऑफ देम दे विल गो विदाउट अ पब्लिक गुड, विच विल नॉट बी गुड फॉर दी सोसाइटी. अर्बन वाटर कमीशन एक कमीशन है विच सेज दैट सप्लाई ऑफ वाटर पर पर्सन इन एन अर्बन एरिया शुड बी एटलीस्ट 135 लीटर्स पर डे, अबाउट 7 बकेट्स. तो वो स्लम एरिया में तो आप देख रहे हो पूरी की पूरी फैमिली को भी उतना नहीं मिल रही है. सो दिस इज द काइंड ऑफ इनइक्वालिटी दैट वी हैव. इज प्राइवेट वाटर सप्लाई द सल्यूशन, तो वहाँ पर बात होती है कि क्योंकि पब्लिक प्रोविजन एक्यूरेटली नहीं जा पा रहा, सारे एरियाज़ को नहीं मिल पा रहा, तो क्या प्राइवेट सप्लाई सल्यूशन है? सो प्लीज़ कंसिडर दी फॉलोइंग फैक्ट्स. थ्रू आउट द वर्ल्ड वाटर सप्लाई फंक्शन किसका है? गवर्नमेंट का. बहुत ही कम इंस्टांसेस आपको देखने को मिलते हैं जहाँ पे पूरा का पूरा आउटसोर्स कर दिया गया हो प्राइवेट सेक्टर को. सेकेंड एरिया, देयर आर एरियाज इन द वर्ल्ड वेयर पब्लिक वाटर सप्लाई हैज़ अचीव्ड यूनिवर्सल एक्सेस. तो ऐसे भी कुछ एरियाज हैं जहाँ पे सभी लोगों को पानी मिल रहा है. बट कैन यू से दैट अबाउट इंडियन रूरल एरियाज टुडे? डेफिनेटली नॉट. इवन इन द अर्बन एरियाज देर आर लॉट ऑफ पीपल हु डोंट हैव एक्सेस टू वाटर. सो वी कैन फॉलो दिस काइंड ऑफ एग्जाम्पल्स, वी कैन एम्यूलेट द गुड एक्टिविटीज दैट आर गोइंग अराउंड, एंड ऑब्वियसली सिटीजन्स की हेल्प की ज़रूरत है बिकॉज वी आर वेस्टिंग वाटर. So we must not be doing that, and there is a need for highlighting those facts जहाँ पे जो कोई powerful इंसान है उनको मिल गए पानी, right? So all of that needs to be cut, all of that needs to be shortened, and public facility has to be provided in the right manner. So private water supply is definitely not the solution. Like you can see, lot of riots, lot of protests. This was also happening in Bolivia. Bolivia is in South America, जहाँ पे privatization कर दी गई थी पानी की. So बहुत ज़्यादा protests हुए थे because it is a public facility. People did not want to spend so much for it. In a few cases, जहाँ पे responsibility दे दी गई थी private companies को, इससे क्या हुआ था? बहुत लोग afford नहीं कर पा रहे थे. So this led to conflicts, it led to riots, it led to people coming down on the streets. That is why through this examples we can understand that private karna is definitely not the solution. Within India, there are cases of success in government water departments, though these are and limited to certain areas of their work. So aisa nahi hai ki government India ki fail ho chuki hai in provision. It is lacking somewhere, but it has also achieved success rates at other places. So having considered all of that, हमें boost up करना होगा और right direction में अपने forces को apply करने होंगे. What is on contract? Chennai में क्या किया है? The water department, it has taken several initiatives कि rain water harvesting को आप compulsory कर दो.
अब जैसे कि गवर्नमेंट को प्रोवाइड करना है बट इट नीड्स द हेल्प ऑफ द पीपल. सो वहाँ पे आप देखोगे एवरी होम दे विल हैव दिस रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स. इससे क्या होता है उनके ग्राउंड वाटर की सप्लाई बढ़ जाती है बिकॉज दे ट्राई टू सेव द रेन वाटर दैट वुड हैव अदरवाइज गॉन टू वेस्ट. यहाँ पे और भी इन्होंने क्या किया है, प्राइवेट कंपनीज की सर्विस को यूज़ की है इन ट्रांसपोर्टिंग एंड डिस्ट्रीब्यूटिंग वाटर. लेकिन गवर्नमेंट वाटर एजेंसी रेट्स को डिसाइड करती है और इन प्राइवेट कंपनीज को परमिशन देती है ऑपरेट करने को. सो दिस इज़ दैट मॉडल जहाँ पे पब्लिक फैसिलिटी रेस्ट्स विद द गवर्नमेंट बट ये हेल्प ले रहे हैं प्राइवेट सेक्टर की ताकि ये एफिशिएंटली उस फैसिलिटी को डिस्ट्रीब्यूट कर सके या फिर पहुँचा सके लोगों तक. दैट इज़ वाई इट्स नोन एज एन ऑन कॉन्ट्रैक्ट बिकॉज कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे वो लोग उसे आउटसोर्स कर दे रहे हैं बट अल्टीमेट कंट्रोल दे आर मेंटेनिंग. इट इज़ नॉट दैट कि प्राइवेट सेक्टर इज डिसाइडिंग एवरीथिंग और वो एक प्रॉफिट वेंचर के तरह से चल रहा है, ऐसा नहीं है. बिसाइड सेफ ड्रिंकिंग वाटर सैनिटेशन इज अ मस्ट इन प्रिवेंशन ऑफ वाटर बोर्न डिजीजेस. However, the sanitation coverage in India is even lower than that of water. So, हमें sanitation facilities को बढ़ाने की ज़रूरत है. Once again, it is poor both in the rural and urban areas who lack access to sanitation. So, यहाँ पे एक general observation क्या है? एक general observation ये है कि any public facility that lacks equality या फिर equally distribute नहीं कर रहे हो will affect the poor most, है ना? Do you all agree? Okay, here you might not be able to see it but you have understood. Any public facility जहाँ पे equally distribution नहीं की जा रही हो तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा भुगतना किसको पड़ता है? Poor people को, because they are not able to purchase it from the private sector. सुलभ एंड एन जी ओ, दिस हैज़ बीन वर्किंग फॉर डेकेड्स टू एड्रेस द प्रॉब्लम्स ऑफ सैनिटेशन. आप देखोगे कि दिस टॉयलेट सेंटर्स आर बिल्ट एवरीवेयर, पीपल कैन यूज़ इट, कॉमन पीपल के लिए बनाया गया है. एनी बडी हु इज़ वॉकिंग डाउन द लेन वॉन्ट्स टू यूज़ इट कैन यूज़ इट फॉर अ वेरी वेरी नॉमिनल कॉस्ट. इस तरीके से गवर्नमेंट ने बहुत सारी चीज़ें की हैं. नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस भी स्टेप अप करके हेल्प किए हैं टू बूस्ट अप दिस काइंड ऑफ थिंग्स, ताकि जहाँ पे गवर्नमेंट के लूप होल्स हैं या फिर गैप्स हैं उसको किसी ना किसी को तो फिल इन करना होगा. सो वी ऑल्सो हैव टू डू आर बिट. एंड लॉट ऑफ लाइक मोर देन 7,500 पब्लिक टॉयलेट ब्लॉक्स एंड 1.2 मिलियन प्राइवेट टॉयलेट्स हैव बीन बिल्ट, जिससे सैनिटेशन 10 मिलियन पीपल को एक्सटेंड किया गया है. It makes contracts with municipalities या फिर other authorities और toilet blocks को construct करते हैं. किनके fund से? Government fund से. Local authorities provide land and funds for setting up the services, whereas maintenance costs are sometimes financed through user. So it is basically a hybrid model, जहाँ पे सब कोई मिल करके, somebody is taking care of the task, somebody is taking care of the financing, right? Somebody is taking care of the maintenance. सो इस तरीके से ये सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड हो जाती है. डू यू थिंक दैट लैक ऑफ एक्सेस टू प्रॉपर सैनिटेशन फैसिलिटीज अफेक्ट्स पीपल्स लाइव्स एंड हाउ? सो डेफिनेटली यू कैन राइट एन आंसर ऑन दिस. व्हाई डू यू थिंक दैट दिस वुड इम्पैक्ट वेमेन एंड गर्ल्स मोर एक्यूरेटली? प्लीज थिंक ऑन दिस लाइन, सॉल्व दिस क्वेश्चन. We might sometime take up a session on exercise questions as well. All right. For now, please try and solve this because we have discussed this over the course of this lesson already. Shortcomings and way forward. तो आपको सब पता चल गया कि public facilities होती क्या हैं, इनकी characteristics कैसी होती हैं, why is the government playing an important role in this, private sector किस हद तक help कर सकते हैं, क्या completely outsource कर देना चाहिए, अगर कम्प्लीटली आउटसोर्स कर देते तो वट आर द प्रॉब्लम्स दैट मे अराइज. सो एवरी थिंग वी हैव डिस्कस्ड. नाउ वट आर द शॉर्ट कमिंग्स? एक तो सप्लाई की शॉर्टेज है, एक तो इनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है. दैट मीन्स इट इज़ नॉट बींग अवेलेबल टू एवरी वन इक्वली. दैट इज़ वाई प्रोग्रेस इज फार फ्रॉम सेटिस्फैक्ट्री. तो अब हमें क्या करना चाहिए होगा? हमें तो प्राइवेट कंपनीज को इसे नहीं हैंड ओवर कर सकते हैं. ऑल दो दे आर एफिशियंट, वी कैन टेक हेल्प ऑफ देम, बट एवरी सिटीजन हैज़ द राइट टू दिस फैसिलिटीज. और जब हम लोग आउटसोर्स कर देंगे प्राइवेट कंपनी को तो वो कभी भी इक्विटेबल मैनर में प्रोक्योर नहीं कर पाएंगे. दैट इज़ वाई दिस इज़ नॉट द सोल्यूशन. वॉट इज़ द सोल्यूशन? इट इज़ आर बेसिक नीड.
Our Indian constitution gives us the right to water, health, education, etc. So basically, what should we do going forward? We should definitely, you know, ask the government to provide us with all of this. The government needs to revamp. It needs to decide on its priorities. It needs to make actual allocations in these spots and not waste money elsewhere, right? And second thing, it can design such contracts whereby it can take help of private sector taki wo बहुत एफिशिएंटली उस सर्विसेज को डिस्ट्रीब्यूट कर पाए. सो वन ऑफ द मेजर रोल्स ऑफ द गवर्नमेंट इज टू इंश्योर एडिक्वेट पब्लिक फैसिलिटीज फॉर एवरीवन. विद दैट वी कम टू द एंड ऑफ द चैप्टर. आई होप इट हैज़ बीन क्रिस्टल क्लियर. ऑल्सो अगेन इन द एंड आई रीइटरेट, प्लीज फॉलो आवर पेज ऑन फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर. And definitely for all those who have watched this on YouTube, don't go away without hitting on the like button, everyone. And definitely subscribe to our channel. Also press on the bell icon. Following these pages will give you a lot of academic as well as trivia information, and you might want to see it. With that, we'll end up for the day, and I'll meet you soon with the next set of lessons. Till then, take care. Goodbye. Stay safe.